चीता न्यूज़ में आपका स्वागत है। आज हम गया ज़िले के फतेहपुर प्रखंड में आए हैं, जो फतेहपुर से होते हुए झारखंड की ओर जाती है रोड। वह रोड इतना स्थिति दयनीय है कि नीतीश कुमार का जो बना है सोच कि हम 3 घंटे में पटना पहुंच जाएंगे, यहाँ के लोग 3 घंटे में क्या कहना है, 3 दिन में भी नहीं पहुंच पाएगा। बरसात हो या गर्मी का मौसम, रोड का स्थिति इतना दयनीय कि सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। यहाँ के विधायक जिस समय वोट लेना होता है, वह हाथ जोड़ता है, पैर पकड़ता है, और जैसे ही सर्टिफिकेट मिल जाता है जीत का, उस अवस्था में लोग चैन के नींद सोते हैं। अब इसी जगह पर अभी फिलहाल इस लोकसभा क्षेत्र से जीतनराम मांझी, जो केंद्रीय मंत्री भी हैं, उनका सोच अभी तक नहीं बदला है। कहने के लिए बोलते हैं कि हम गया को इंडस्ट्रियल एरिया बना देंगे, लेकिन जाने आने के लिए हम सड़क नहीं बनाएंगे, जाने आने के लिए पुल पुलिया नहीं बनाएंगे। ये झारखंड से सटा हुआ स्थान है और इस स्थान पे लोग जीने के लिए मजबूर हैं, रहने के लिए मजबूर हैं। यहाँ हम बात करते हैं पूर्व मुखिया कपूरवा देवी से। क्या कहना है आपको इस रोड के संबंध में? इस रोड के संबंध में हम नीतीश कुमार भैया से हम निवेदन करते हैं कि आप गया और पटना खाली देख रहे हैं सर, गया पटना देख रहे हैं, और गया पटना से आप जहाज से जाते हैं, हम लोग को पैदल जाना मुश्किल है। पानी में हम लोग भींज भींज के रहते हैं, 4 महीना हम लोग नहीं जा पाते हैं, और 4 महीना के दरमियान में जनता व्यस्त है। और हमारी दुख बुझिएगा तो कम से कम आप तो हेलीकॉप्टर वो से आप हमारा नवडीहा झुरंग फतेहपुर से घूम जाइएगा सर। लेकिन अभी जनता एकदम मन बना लिया है कि कपूरवा देवी तुम घर में वोट हम लोग का उठा उठा के लाती हो, अब दिलाते हैं, लेकिन बताइए सर, आप 1100 रुपया में फुसलाम मत दीजिए अगला के। हम यही कहना चाहते हैं सर कि हमारी जनता सेवा के लिए नवडीहा झुरंग में एक ढाढ़र नदी है, और ढाढ़र नदी के ऊपर मेरा नहरा है। हम लोग का बहुत बाबा दादा शादी किया था बिरुम, लेकिन हम लोग 4 महीना से नहर पार नहीं हो रहे हैं। क्यों देखना नहीं, कौन परिवार मरता है, कौन बचता है। ये जो तेतरिया सोत है से बहुत जरूरी बनना चाहिए सर, बहुत जरूरी बनना चाहिए। इनको कहना है कि रोड नहीं तो वोट नहीं, सीधी सी बात है। जब हम लोग को आने जाने के लिए सुविधा नहीं मिलेगी, हम लोग इसी तरह से जंगली जैसा हम रहें, अब जंगली जैसा रहेंगे तो फिर वोट किस बात का भाई, हम क्यों वोट दें? अगला यहाँ ग्रामवासी से बात करते हैं। इस वक्त सर, इस समय जो भी आएगा विधायक बहिष्कार करेंगे। इस समय इस वक्त वोट में नहीं हो पाएगा, इस बार बहिष्कार करेंगे, क्योंकि बहुत दिक्कत है हम लोग का सर। केवाल कठौदिया पंचायत नवडीहा झुरंग का बहुत प्रॉब्लम है, इतना प्रॉब्लम है। इस रोड से कितना गांव क्रॉस करता है? इससे झारखंड जाता है, चौपारण, हजारीबाग, ये सब इस रोड से निकलता है सर। झारखंड बॉर्डर जोड़ देता है इस रोड से। लेकिन मेरा पंचायत 15 इस गांव में विद्यालय है? हाँ, विद्यालय है सर। विद्यालय बच्चे कैसे जाते हैं? बहुत दिक्कत होता है सर, बहुत दिक्कत है। अभी तो कुछ ठीक है सर, बारिश होता है तो बहुत दिक्कत होता है। कहने के लिए है कि नीतीश कुमार जी, आप सोच लीजिए कि हमारा गांव एक ऐसा भी गांव है जहां से जाने आने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अब आपका जो विजन है, आपका जो उद्देश्य है कि हम पटना 3 घंटे में पहुंचा देंगे, 3 दिन में भी नहीं पहुंच पाएगा अगर बाय द वे पानी रही तो। और अगर नहीं पानी रही तो वही लक्ष्मण झूला के इशारे से चलना होता है, पैदल नहीं जा सकते हैं। आपका कहाँ गया रुतबा, आपका कहाँ गया विजन? और ग्रामीणों से हम बात करते हैं, आपका कुछ कहना है?
सर इस रोड बनेगा तो वोट देंगे, रोड नहीं बनेगा तो वोट किसी का नहीं देंगे। अभी ये आरजेडी से आने वाले में है, उनको क्या चाहे जोन भी आवे विधायक, आरजेडी हो चाहे भाजपा जोन भी विधायक हो, रोड नहीं बनेगा तो वोट किसी का नहीं देंगे। कहना? सर्वजीत चाहे जोन भी आ जाए। सर्वजीत से कितने बार संपर्क किया गया? बहुत बार हुआ है। देखिए क्या स्थिति है, कैसे देखा जाए टेम्पू का स्थिति कि किस स्थिति में आ रहा है। और ये है जो स्कूल की गाड़ी है। अब समझा जाए कि ये किस स्थिति में है, बच्चे का जीवन पर खेल करके गाड़ी है जो चलते रहता है। अब देखिए बाइक है, और बाइक का क्या स्थिति है। नीतीश कुमार का ये विजन कहाँ गया? कितने सवारी है टेम्पो का सर, उतार के देखिए उतार के आ रही है। बोलिए सर। ये सर ये रोड का बहुत हालत ख़राब है सर। इसमें कितना बार हम लोग व्हाट्सएप फेसबुक किए, लेकिन किसी नेता, मुखिया, विधायक किसी का कोई ध्यान नहीं है। ये थोड़ा सा मोरंग पड़ा तो ग्रामीण जनता मिलजुल के और मुखिया जी मिलजुल के मोरंग दिए, लेकिन मोरंग देने से और जर्जर हालत हो गया। आने जाने में बहुत परेशानी होता है, बहुत दिक्कत होता है। खाली वोट मांगे गाड़ी, सब नेता, मुखिया, विधायक जिंदाबाद जिंदाबाद करके चलाता है, लेकिन ये रोड पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। आज तक कोई ध्यान नहीं दिया इस रोड पर। क्या है? आगे विजन यही है कि सामने चुनाव आने वाला है, जब तक ये रोड नहीं बनेगा तब तक वोट नहीं मिलेगा। अभी रोड नहीं तो वोट नहीं, रोड नहीं तो वोट नहीं। आप अपना परिचय दीजिए। मेरा नाम अर्जुन प्रसाद है, हम इधर के निवासी हैं, ग्राम महिला कला का। हर क्षेत्र में घूमते हैं, क्या करें, कहीं का कोई साधन नहीं है। यही बच्चा सब जगह जाते हैं, और हम लोग के साथ जो अत्याचार हो रहा है सब नीतीश कुमार से कहना चाहते हैं इसका हल किया जाए। अब ऐसे नहीं काम चलेगी। क्यों कि हमारा क्षेत्र में इलेक्शन के जो अभी बात आ रहा है, तो जब हम मुखिया थे तहना भी नीतीश कुमार थे, तो पास तो हो गई, लेकिन शीतल यादव तो छोड़ दिया हम लोग का बीच में जाकर के। कहाँ इतना दूर 2 किलोमीटर जो है से नहीं बना है। अब बनना चाहिए, नहीं बनेगा तो हमारा क्षेत्र है से यहाँ आना मुश्किल करेगा। अब क्यों कि हम लोग 4 महीना परेशान होते हैं, और जो अगला आदमी कहता है कि हम ऐसे किए वैसे किए, ये नहीं। हमारा का नाम है कि मुखिया लोग, हमको मुखिया उखिया से लड़े उड़े की जरूरत नहीं है। लड़बो करवे तो हमारा ताकत होना चाहिए, और बशर्ते कि जो अगला कहता है हम बनाए, हम नहीं, नहीं सब बदमाशी है। रेंजर जो ग्रुपा के रेंजर है उनका यहाँ गए, डिपो घर गए, सबके दुआरी ठूंढ के, मंत्री जगह गए, वन मंडल तर गए, सब तर गए। आपको तो बता रहे हैं लिस्ट भी। लेकिन मेरा कहना है, मेरा जनता ललाल है ये रोड का। 2 किलोमीटर मेरे में परेशान है। एगो ढाढ़र नदी है, उधर से इधर आना मुश्किल है, इधर से उधर आना मुश्किल है। इसका देखना बहुत ज़रूरी है, हम लोग को बनना चाहिए। हम हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं नीतीश कुमार जी, ऐसा मौका नहीं कीजिए कि लोग वोटे नहीं दे, और कोई सब्जियाँ भूनते रह जाएगा, कोई कुछ करते रह जाएगा। वोट के समय में आएगा रोड तब वोट, रोड तब वोट। पूरा जनता के आवाज़ सुनिए, रोड तब। क्या बोल रहे थे? हमारा धांचू में स्कूल नहीं है सर, छोटा मोटा जो भवन बनाया जाता है समुदाय भवन तैसे है, और यहाँ बन भी नहीं रहा है। शिक्षा मित्र से भी, शिक्षा पदाधिकारी से हम बोले, बीडीओ साहब से बोले, सबसे बोले हैं हमारा धांचू में स्कूल होना चाहिए। सब जनता जने तेने प्राइवेट पढ़ रही है, यहाँ कोई साधन नहीं है। हर गांव में जितना परेशानी है, ये परेशानी को देखना नहीं चाहता है। सब नेता खाली आवेगा इलेक्शन के समय में, बीच में कोई नहीं आता है। और नेता लोग के हम कहते हैं कि देखिए हम लोग से वोट लेते हैं तो हम लोग का सब साधन होना चाहिए। ना डॉक्टर के ठिकाना है और ना ही हम लोग का साधन है, हर चीज़ में परेशानी है सर। इसलिए आप मेरा परेशानी के देखिए, और नहीं तो फिर हमारी टोटल महिला गाड़ी एक भी नहीं आने देंगे, कोई नेता को नहीं आने देंगे। वोट कहाँ से मांगेगा वो? सब गाड़ी जो भी लड़ने के लिए सब तैयार है महिला, ऐसा नहीं बात है। परिचय मेरा कपूरबा देवी, नौडिहा झुरांग, भूतपूर्व मुखिया, जिला मंत्री। रहिए वहाँ पर तो तब अभी दावा से देखा लेके आ रही है। रोड है ऐसा ऐसा सरकार आवा वोट मांगला नहीं कहा, जहाँ शादियों से नहला, जहाँ बाती जले आई कोची कर रहा है। हेलो, देखा गिरल एगो और बच्चा है भेजलिया आगे, वो गिर गिले। तो सिर्फ ऐसी देखते हैं, अपने बाल बच्चे के लिए देखते हैं। मैं मोदी जी से निवेदन करना चाहता हूं कि मैं अनिल मालाकार आपका 80 से सेवा दे रहे हैं, लेकिन
थोड़ा सा हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि आप थोड़े थोड़े अपने अपने विधायक और एमपी पर थोड़ा सा ध्यान दें। और रह गई जनता की बात, जनता सर आपको 5 किलो अनाज के भूखे हुए नहीं है, आपका मान सम्मान के भूखे हुए हैं। आप कुछ दें या न दें, रोड नली गली पुल पुलिया आपने जीत के 1914 में जब आए थे तो आपने बोले थे कि ऊपर से हेलीकॉप्टर उड़ता है 2014 में, तो आपने बोले थे कि नीचे से भी उड़ेगा। वस्तुतः बात है कि आपका वाणी को मैं सिरोधार्य समझता हूँ कि आप सेकंड गॉड हैं, भगवान हैं। आप काम करते हैं, आपके नाम पर जो भी जिनको टिकट दे देते हैं वो जीत के चले जाते हैं। तो थोड़ा सा आप लगाम अपने विधायक एमपी पर लगा दें और सारा आपका अच्छी हो जाएगा। अन्यथा जिस तरह का रवैया जी चल रहा है आपको भी इसका सदमा परिणाम जी भुगतना पड़ेगा।